कभी कभी इंसान को लगता है कि तन्हाई की दीवारों के पीछे, अंधेरी रातों की पर्दा पोशी में वो जो कर रहा है वो सिर्फ उस तक महफूज है। मगर याद रखिए, काली चट्टान पर चलने वाली उस नन्ही सी चूंटी के पैरों की आहट भी उस अर्श वाले के लिए खामोश नहीं है। वो आपको देख रहा है, वो आपको सुन रहा है, वो आपके साथ रहम का मामला कर रहा है। इसलिए नहीं कि आप पकड़े नहीं जा सकते, बल्कि इसलिए कि वो आपको मोहलत दे रहा है। अगर वो आपकी गलतियों पर उसी लम्हा पकड़ फरमा लेता तो इस जमीन की वसत में कोई एक जानदार भी जिंदा न बचता। ये उसकी करीमी है कि उसने आपके ऐबों पर पर्दा रखा हुआ है। मगर अफसोस, इंसान इस मोहलत को अपनी ताकत समझ बैठा है। हमारे दिलों में जो मैं और अना घर कर लेती है ना, ये दरअसल एक धोखा है। तकब्बर सिर्फ अल्लाह की ज़ात को ज़ेब देता है, क्योंकि बादशाही सिर्फ उसी की है। जब आप मैं कहते हैं तो आप अनजाने में उस रब की बड़ाई से मुकाबला कर रहे होते हैं। याद रखें, अल्लाह उस दिल में कभी सुकून नहीं उतारता जहां अकड़ हो। अल्लाह वहां आता है जहां आजिज़ी और फकीरी हो। आप चाहे किसी महंगी गाड़ी के पिछली सीट पर बैठे हों या किसी बड़े ओहदे पर तख्त नशीन हो, पर खुदा की कसम आप सिर्फ एक नौकर हैं और नौकर ही रहेंगे। खुदा के दरबार में रुतबा पैसे से नहीं बल्कि दिलों की सफाई और तकवे से नापा जाता है। इस दुनिया की झूठी चमक में अपनी असलियत मत भूलिए। इंसान की औकात क्या है? आप पहाड़ की बुलंदी पर आधा किलोमीटर भी सीधी कमर करके नहीं चल सकते, तो फिर इस मिट्टी के पुतले में इतना गुरूर कहां से आ गया? कुदरत का असूल देखिए, जिस दरख्त पर फल ज्यादा होते हैं उसकी शाखें सबसे ज्यादा झुकी हुई होती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका रब आपसे राजी हो जाए, अगर आप बुलंदी चाहते हैं तो आपको अपनी इस अना को दफन करना होगा। बुलंदी हमेशा झुकने में मिलती है, अकड़ने में तो सिर्फ टूटना लिखा होता है। यह वक्त रोने का है, पलटने का है। अपने आप को मिटा दें इससे पहले कि मिटा दिए जाए। जिस रब के सामने आप गुनाह करते हैं, याद रखें उसी रब के सामने एक दिन आपको पेश भी होना है। वो करीम है, वो रहीम है। वो आज भी इंतजार कर रहा है कि कब आप अपनी झूठी अना की जंजीरें तोड़कर उसके हजूर सजदा रेज होते हैं। क्योंकि सच्ची इज्जत दुनिया के नरम बिस्तरों में नहीं बल्कि उसके दर की खाक नशीनी में है। पलट आइए इससे पहले कि मोहलत खत्म हो जाए। थैंक यू वेरी मच।